हेलो एवरीवन, कैसे आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। आज हम बनाने वाले हैं चिकन की बिरयानी। ऑलमोस्ट मैंने चिकन रेडी करके रख दिया था। मैंने चिकन के अंदर दही ऐड की थी, लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड किया था और हरी मिर्च ऐड की थी। उसके बाद मैंने इसके अंदर बिरयानी मसाला आधा ऐड किया था, हाफ़ मैंने हल्दी ऐड की थी। इसके बाद मैंने इसको सही से मिक्स करने के लिए रख दिया था आधे घंटा। मैंने मिक्स करके इसको आधे घंटे के लिए रख दिया था। और ये मैंने टमाटर कट करके एक बॉल में रख दिया। ये गरम मसाला है और तेज़ पत्ता है एंड ये पुदीना है। ये मैंने पुदीना भी कट करके रख दिया था। ये देखिए, ये मैंने गरम करने के लिए ऑयल ऑलमोस्ट रख दिया था। मेरा ऑयल गरम हो चुका था, इसलिए मैंने इसके अंदर प्याज ऐड किए थे। प्याज भी मेरे ब्राउन हो चुके थे। फिर मैंने चिकन ऐड कर दिया था। ये देखिए, मैंने चिकन भी ऐड कर दिया था। अब मैं इसके अंदर टमाटर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने टमाटर भी ऐड कर दिए। इसको हम दोबारा मिक्स करेंगे। इसी तरह हम मिक्स करेंगे इसको दोबारा।